हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल 100BIKES। तो मैं आज जा रहा हूँ सेव वर्क राइड पर, जो कि पटना से बराबर केम तक है। तो यहाँ पे बहुत सारे बाइकर्स आ चुकी हैं, बाइकर्स लगाते हैं अपना भी। तो इस राइड की खासियत ये है कि इसमें जितने भी लोग हैं, मैक्सिमम लोग 30 to 50 एज प्लस है। तो मैं बस ये कहना चाहता हूँ, राइडिंग की कोई उम्र नहीं होती, आप कभी भी राइड कर सकते हैं जब भी आपका मन हो। लाइनअप निकाल देता हूँ, 3 कार है अपने साथ। तो यहाँ से निकल रहे हैं हम लोग, देख सकते हैं सब राइडर्स निकल रहे हैं। तो ये रहा हम लोग का लाइनअप, देख सकते हैं कितनी सारी गाड़ियाँ हैं। तो लाइनअप के चक्कर में मैं हो गया हूँ लेट। तो चलिए पहुँचते हैं उन लोगों के पास। जस्ट सामने है ट्रैम टाइगर, दिखाता हूँ मैं थोड़ा करीब से। तो यहाँ पे हम लोग सिंगल लाइन के लिए रुके हैं। तो हम लोग पहुँच गए हैं पटुआ, तो देखिए रिएक्शन। तो यहाँ पे हम लोग का टी ब्रेक है। हो गया हम लोग का टी ब्रेक, अब निकल रहे हैं यहाँ से। टाइगर 800।
तो यहाँ पे होगा हम लोग का ब्रेकफास्ट। लोग देख रहे हैं बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे हम लोग का ब्रेकफास्ट हो गया डन। अब हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं बराबर। तो मिलते हैं आगे। बराबर की गलियों में और सामने आपको दिख रहा होगा पहाड़। और यहाँ पे हम लोग का लाइनअप दिख रहा होगा आपको। तो ये रहा ड्रोन। आज का ब्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो ये है हम लोग का मोटो आज का, नेचर लवर राइडर स्पॉट। Welcome all riders to Save Earth Ride 2021 at बराबर जहानाबाद। Plant tree, save nature, save future। सही बात है भाई। देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे माउंटेन्स आपको दिखेंगे। हालांकि ये ब्लॉग बहुत लंबा होने वाला है। ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग होगा जो इतना लंबा होगा, बट क्या कर सकते हैं, पूरा जर्नी आपको देखना है तो थोड़ा समय देना पड़ेगा। बस जब आप ये सीनरी देख लेते हैं तो आपका जितना भी राइड का थकान है सब दूर हो जाता है। ये है बोट, बराबर 500 मीटर दूर है। तो हम लोग अपने डेस्टिनेशन से तो यहाँ पे प्लांटेशन होगा, इसी के लिए हम लोग आए हैं पटना से इतने दूर। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग प्लांट लगा रहे हैं। टोटल 100 प्लांट्स लग रहा है यहाँ पे। अभी शुरुआत है, धीरे धीरे और आगे भी प्लान बनेगा तो और भी पेड़ लगाए जाएंगे। तो यहाँ पे ड्रोन शॉट्स लिया जा रहा है। एक बार ड्रोन पे भी देख लीजिए, इधर भी देखिएगा सर। चलो हाँ। जनता के राज के श्री कुंदन सिंह जी, जावेद बुलेट से जावेद जी, अभय सोलो राइडर, सन्नी सोना सोलो राइडर, और लोन राइडर राहुल सिन्हा, सिद्धि विनायक से नीरज भैया, आज हम लोग इस जगह पे एक जगह क्लब का उद्देश्य ये है कि सेव अर्थ राइड बाइकिंग कम्युनिटी ऑफ इंडिया की तरफ से प्रतिवर्ष किया जाता रहा है। तैयार है
को पीछे नहीं होगी, इससे बात आइए, सभी लोग स्टेज से बात करिए, स्टेज के पास कंधे के सीधे में Oh my God! यहाँ पे हम लोग का प्रोग्राम ख़त्म हो गया है, तो मिलते हैं फिर किसी नए ब्लॉग में नए राइड के साथ। तब तक के लिए राइड सेफ।